नमस्कार प्रिय दर्शकों, यदि आप मानसिक तनाव में जी रहे हैं, मानसिकता से आपका तनाव बना हुआ है या आप शीत रोग से पीड़ित हैं, तो चंद्र ग्रह को सर्वप्रथम शुभ करें। चंद्रमा माता का, मन का और शीत रोगों का कारक है। तो चंद्र के लिए क्या करें? चंद्र के तांत्रोक्त मंत्रों का वैदिक विधि विधान से अनुष्ठान कराएं और खिन्नी की जड़ चंद्र के नक्षत्र में सोमवार को या पूर्णिमा को अवमंत्रित करके गले में धारण करें। गले में धारण नहीं करें तो पुरुष दाहिनी भुजा में और स्त्रियां बाईं भुजा में धारण कर सकते हैं। अगर चंद्र आपकी कुंडली में योगकारी है मगर कमज़ोर है, अंशों से कमज़ोर है, तो आप मोती रत्न भी धारण कर सकते हैं। यदि कुंडली में चंद्रमा योगकारी ना होके अकारक बन के बैठा है तो आप चंद्रमा के दान कर सकते हैं। चंद्रमा के दानों में चावल, दूध, सफ़ेद चंदन, शंख, चांदी का टुकड़ा सफ़ेद कपड़े में बांधकर भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। साथ ही पूर्णिमा या सोमवार को विधि विधान से भगवान शिव का अभिषेक करा सकते हैं, जिससे आप मानसिक तनाव से दूर रहेंगे। माता से तनाव है वह दूर हो जाएगा और आप शीत रोगों से मुक्ति पाएंगे। धन्यवाद।